And also today I'll share the this PDF also, okay? And if there are any other things, so that I'll share by today itself in the drive only, okay? So basically, actually we have started with another PPT, okay? In that all the basic concepts were there, like the system, the states, and all that. So that will be there in that. But again, few basic things are there which are included in this thing. So I have started. I decided to continue with this only, okay? Because whenever we require, we will move on to that also. No issue. Fine. Now, I think in the last lecture we have seen this macroscopic and microscopic point of view. So what is there actually in the microscopic and microscopic? So basically, macroscopic means we will consider in a certain quantity of matter. Okay, so we will consider a certain quantity of matter without considering the molecular movement in that. Okay, so whatever the molecular movement or whatever the levels of the molecules are there, we are not considering that thing. So only we will consider the whole mass over there, right? Whereas microscopic approach, we will be considering the large number of particles. I mean, whatever the small number of tiny particles are there, na? Okay, whatever the number of tiny particles are there, we'll consider that thing. Okay, and as well as whatever the motion is there, because in the molecules there are some certain motion will be available. Okay, so that motion is also considered in the microscopic approach, right? So then we have seen that analysis is concerned with the overall behavior of the system. Like whatever the analysis is done, it is for overall system. Okay, so that will find out overall behavior of the system. Whereas in microscopic structure, what we are doing actually, we are analyzing the structure. Okay, I mean whatever the particles, whatever the size of the particles we are considering, we will analyzing the behavior of that particle and whatever the results we are getting. So mathematically we will integrate that results over the whole domain. Okay, and that is actually microscopic effect. Okay, then where we are using that, it is in classical thermodynamics macroscopic, whereas approach the microscopic will use in the statistical thermodynamics. Okay, then on properties ke baare mein hum log ne dekha tha, to pressure, temperature, these are necessary properties to describe the system whenever we are considering macroscopic. Okay, and in microscopic there will be velocity, momentum, and kinetic energy. Actually the thing is that whatever the values or whatever the properties we are using in the macroscopic thing, so that can be easily measured. I mean whatever the difference and all that, it is there na, so it can be easily measured. Whereas for the particles, whatever the properties are there, which cannot be easily measured, because see, temperature, pressure, you can easily measure, but the velocity, momentum, or kinetic energy, you cannot directly measure it. Okay, not calculate, measure. Okay, so that is a major difference between these two, right? And one more important thing is that the simple mathematical formulas are required. Like, okay, if you have an equation PV is equal to MRT or PV is equal to NRT, okay, so any pressure or something is missing over there, you can calculate this if you have all the values. Like if you have volume, if you have a mass, okay, then Reynolds number or just call the gas constant, if you have that also, okay, and the temperature is available, you can easily calculate the pressure. But whereas wherever the large number of molecules are there, okay, so in that case it cannot be solved by using a single equation. In that case, what you have to do, you have to do a mathematical modeling. So likewise, I think I have explained that thing, like how the mathematical modeling is there. Okay, so basically the differential equations we are using in that, right? And by using these differential equations, what we are doing, we are generating or developing a mathematical model which can be used to solve any problem related to that. Like whatever the values you should have, you can easily solve that problem. Okay, likewise, I'll give an example for that. Okay, just simple example.
okay, what is formulation and what is mathematical model. Now, all of you have studied the electricity chapter, okay? So in that we have seen a formula called the V is equal to I into R, okay? Voltage is equal to current into resistance. V is equal to I into R. Now what you have to calculate? You have to calculate the voltage for different current values. I mean the I value, it will be changing. Okay, so if you're passing a different current value and you want to calculate the voltage, so in that case you can directly substitute the value. Okay, so I ka value jitne bhi R bhi change ho raha hai, so you just put it over there, R will remains constant. Okay, but whenever what we are doing, whenever we are changing the value, matlab R ka value, I'm not talking about calculation only, actually as an engineer, okay, you have to think about the systems also. I mean hum log jo softwares and all that use karte na, so that point also you think about it. Now it's normally hum log bolenge yaar aap v ka value I ka value daal jise dal sakte hai, r ka bhi change karke dal sakte, so not the single calculation only, I'm talking about the simulation part. Okay, so if you want to add if you want to calculate the voltage across different resistances, okay, in that case you have to develop a modeling over there. Okay, why it is there? Because current ka value hai na, so that you can supply it over there, but whatever the resistance value is there, you cannot change directly. Okay, so practically you have to change the, what we can say, the resistance over there, matlab jo bhi resistance wahan pe hum log place karte hai na, so that you need to change it. Okay, so that's the reason why it is not, cannot be solved by using the simple mathematical formula, you need to develop a mathematical model. Aage chal ke kabhi rahega to I'll show you the mathematical model, because it is actually a good thing, but sometimes like it is not clear for us, because it will take so much time to create that thing. Okay, so basically we are using a differential equation in that, right? So this was all about the microscopic and macroscopic structure hum log ne dekha. Then we have again defined the system. What is the system? Is nothing but a quantity of matter or a region in the space upon which the attention is concentrated for the investigation or analysis of the thermodynamic problem. I mean थोड़ा हम लोग ने अलग वे में देखा था, ओके, द एरिया विच इज अंडर कंसिडरेशन. सो लाइक वाइज यहाँ पे थोड़ा ब्रॉडली दिया हुआ है द क्वांटिटी ऑफ मैटर और अ रीजन, ओके, सो वेयर इट इज केप्ट इन द स्पेस, ओके, अपॉन विच द अटेंशन इज गिवन और विच इज अंडर कंसिडरेशन और इन्वेस्टिगेशन और द फॉर द एनालिसिस ऑफ द मैथमेटिकल प्रॉब्लम. सो दैट इज नथिंग बट योर सिस्टम. नाउ देर आर थ्री कंडीशंस, द सिस्टम इज देयर. Okay, whatever the outside of the system is called as the surrounding, and the thing which is separate the system and the surrounding is called as the boundary. Okay, so hum log ne ye teeno cheeze dekha tha, and as well as we have seen the different types of boundaries. So in that, a fixed and the moving boundaries and real or imaginary boundaries. So here you can see that there is a piston and cylinder. Okay, so when you heat up this one, what happens? So whatever the gas is there, because of the gas it will be heat up, the pressure will be developed in that, and this piston will try to move in this side. Okay, but what happens in that, only the work is transferred over there, no heat or no mass is transferred over there. That's why this is called as a moving boundary or fixed boundary, because these are the fixed boundaries, na, side wise. Okay, the cylinder of the, sorry, wall of the cylinders are fixed. Okay, so that's why it is called a fixed boundary. And this is called as a moving boundary. So whatever the piston is there that is moving upwards or downward, that is called as a moving boundary. Whereas in this nozzle, whatever the this walls are there, these are called as the real boundaries. Okay, whereas these are called as the imaginary boundaries. Okay, and basically what we are assuming, whenever we are considering any boundary over there, so boundary has a zero thickness. Okay, and it does not contain any mass or occupy any volume in the space. I mean, there should be, actually there are three concepts, the system, the surrounding and the boundary, but still we are considering boundary as just imaginary. I mean,
This is just for a what I can say consideration. Okay, mathematically it should not be have, it should not have any thickness. Okay, it should not contain any mass, or it should not occupy any volume in that. Right. So that was all about the boundaries and all. Then obviously we have seen the systems, like open, three types of systems are there: open, closed, and the isolated system. So in open, both the mass and the energy both will be transferred, okay, or both will be exchanged with the surrounding and environment. Then in closed system, only exchange of energy, it will be there, but no mass is transferred, right? So that is your closed system. And isolated system, neither mass nor energy will be transferred across the boundary. That is called as a isolated system. And one more thing that we have seen in the last lecture, that is adiabatic system. Now what is the meaning of adiabatic system? It do not allows the heat transfer. Okay, these boundaries does not allow the heat transfer to take place. Okay, so yahan pe kya ho raha hai ki only there is no heat transfer, the only work is transfer. Okay, so whatever the energies, what we can see exchanges there, it will be in the form of work. Okay, so yahan pe agar ye piston and iska movement agar hum log dekhenge, to this mass cannot be changed, it will remain as it is. Again, the energy is not transferred over there. Okay, so this whatever the energy is there, okay, I mean heat energy is not transferred over there. तो यहाँ पे पूरा इंसुलेटेड रहता है, तो इसकी वजह से ये ट्रांसफर नहीं होगा. सो वट एवर द हीट इज देयर, दैट इज द ट्रांसफर इन टर्म्स ऑफ द वर्क ओवर देयर. ओके, सो दैट इज कॉल्ड एज एडियाबैटिक सिस्टम. सो एज आई सेड कि आगे चल के हम लोग को ये आएगा कि लाइक एडियाबैटिक सिस्टम क्या है एंड ऑल दैट, सो इट विल बी देयर, राइट? देन वी हैव सीन द होमोजेनियस और हेटेरोजेनियस सिस्टम. सो होमोजेनियस सिस्टम मीन्स वॉट? इट विल कंसिस्ट ऑफ अ सिंगल फेज. Okay, the system, it will be having only single phase. So just say agar mixture of air and water vapor hai, okay, water and nitric acid hai, so air and water vapors are means what? Both are in gaseous state, right? So only single phase is there, whereas heterogeneous mein kya ho jayega, it will be having two or more phases. So just say water and steam, okay, ice and water, so two different state phases or states are there. ओके, सो हेटेरोजेनियस सिस्टम में हम लोग कंबाइन इफेक्ट कंसिडर करते हैं वहाँ पे. देन वी हैव सीन दिस थर्मोडायनामिक प्रोसेस. ओके, सो इट रेफर्स टू द कैरेक्टरिस्टिक्स विच कैन बी यूज टू डिस्क्राइब. ओके, सो इन दैट इंटेंसिव प्रॉपर्टीज आर देयर, ओके, एंड एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज आर देयर. सो हम लोग ने देखा था कि इंटेंसिव में इट इज इंडिपेंडेंट ऑन द मास. ओके, वेयर एज एक्सटेंसिव में क्या हो जाता है? इट इज डिपेंडेंट ऑन द मास इन दैट, राइट? सो दैट वी हैव सीन. देन स्टेट हम लोग ने रेफर किया था. द स्टेट रेफर्स टू अ कंडीशन ऑफ द सिस्टम डिस्क्राइब बाय दिस प्रॉपर्टीज. मतलब स्टेट जो है किसी भी सिस्टम का, सो दैट विल बी डिस्क्राइब बाय इट्स प्रॉपर्टीज. तो जैसे अगर ये दो एग्जाम्पल्स अगर हम लोग कंसिडर करते, तो दोनों में देखो मास भी सेम है, टेम्परेचर भी इज अगेन सेम, बट द वॉल्यूम इज डिफरेंट. फॉर दिस इट इज 1.5 मीटर क्यूब, वेयर एज दिस इज 2.5 मीटर क्यूब. सो क्या हो रहा है यहाँ पे? क्वांटिटीज चेंज हो रहे हैं. यहाँ पे अगेन द क्वांटिटी इज बीन चेंज, सो दैट्स व्हाई दिस इज अ डिफरेंट स्टेट एंड दिस इज अ डिफरेंट स्टेट. सो दीज आर द टू एग्जाम्पल्स ऑफ द स्टेट. ओके, एंड व्हाट हैपेंस? द वी वैल्यू for the first state, the V value is 1.5 and that has been now changed to 2.5. okay, so whatever the state is there na, I mean jo ye 1.5 se 2.5 tak jo reach hua hai na, that operation is called as a change of state. So here you can see, okay, so if you change any of the property, okay, so that it will change all the, what I can say, the state of the objects, and this is called as a change in the state. Okay, then we have seen the path and the process. So here there is a graph,
सो इन दैट वॉट इट इज गिवन. सो लाइक जैसे अगर यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं कि चेंज कर रहे हैं कुछ ना कुछ, तो वॉल्यूम इज चेंजिंग फ्रॉम V1 टू V2. ओके, सो वॉट एवर द चेंजिंग प्रोसेस इज देयर, आई मीन वन इक्विलिब्रियम स्टेट से अनादर इक्विलिब्रियम स्टेट का जो ट्रैवल, दैट इज कॉल्ड एज अ प्रोसेस. ओके, सो यहाँ पे उसका डेफिनेशन भी दिया हुआ था कि द सिस्टम अंडर गो फ्रॉम वन इक्विलिब्रियम स्टेट टू अनादर इज कॉल्ड एज अ प्रोसेस. ओके, एंड द सीरीज ऑफ स्टेट थ्रू विच अ सिस्टम पासिस थ्रू द प्रोसेस इज कॉल्ड एज अ पाथ. आई मीन फर्स्ट स्टेट वन से स्टेट टू पहुंचने में वट एवर द सीरीज ऑफ स्टेट्स यू आर पासिंग थ्रू ना, ओके, दैट इज कॉल्ड एज अ पाथ. जैसे अगर एक सिंपल मैंने लास्ट टाइम का तुम लोग को एग्जाम्पल दिया था, इफ़ यू वॉन्ट टू ट्रैवल फ्रॉम बोरीवली टू डहानू, ओके, योर स्टार्टिंग पॉइंट इज सपोज बोरीवली एंड डेस्टिनेशन इज डहानू. सो डिफरेंट स्टेट्स आर देयर ना, सो दिस इज कॉल्ड एज अ प्रोसेस. सो यू आर रीचिंग फ्रॉम बोरीवली टू डहानू, दैट इज योर प्रोसेस. ओके, एंड वट पाथ यू हैव फॉलोड, आई मीन हाउ यू हैव टेकन अ रूट फॉर दैट. सो इफ यू डायरेक्टली कैच कॉट अ ट्रेन फ्रॉम बोरीवली टू डहानू, जैसे लोकल पकड़ा है, या फिर किसी ने कुछ क्या किया है कि जैसे विरार तक गया, विरार से आगे जाके चेंज किया, सो दैट इन्वॉल्व्स द सीरीज ऑफ द स्टेट चेंज. ओके, सो दैट इज कॉल्ड एज अ पाथ, कि आपने कैसे पाथ फॉलो किया आप, राइट. सो दीज आर द टू इम्पॉर्टेंट थिंग्स, राइट. देन उसमें हम लोग ने देखा था कि साइकिल इज अगेन देयर. ओके, सो साइकिल इज वॉट, वेन यू आर स्टार्ट फ्रॉम द इनिशियल स्टेट गोज थ्रू अ नंबर ऑफ साइकिल्स टू रीच दिस डिफरेंट स्टेट. मतलब फर्स्ट स्टेट से आपने क्या किया कि सेकेंड स्टेट पे पहुंच गए, ठीक है. एंड अगेन इफ यू कम बैक, और फाइनली इफ यू रिटर्न टू द इनिशियल स्टेट, ओके, एंड दैट कंडीशन इज कॉल्ड एज अ साइकिल. मीन्स जहाँ से आप लोग ने स्टार्ट किया है, आफ्टर सेकेंड स्टेट अगेन इफ यू कम बैक टू द ओरिजिनल स्टेट, देन इट इज कॉल्ड एज अ साइकिल. ओके, नाउ फॉर साइकिल द इनिशियल एंड फाइनल कंडीशन आर द आइडेंटिकल. ओके, सो उसका एक एग्जाम्पल मैंने दिया था कि स्टीम पावर प्लांट दैट सर्कुलेट्स थ्रू द, आई मीन स्टीम सर्कुलेट थ्रू द स्टीम पावर प्लांट. तो मैंने एक एग्जाम्पल दिया था स्टीम पावर प्लांट का, जिसमें हम लोग ने ये चीज देखा था कि क्या हो जाता है कि स्टीम जो है मेरा, ओके, सो इनिशियली इट इज एट लो टेम्परेचर, बट बिकॉज ऑफ द हीटिंग दैट इज प्रोवाइडेड, बिकॉज ऑफ दैट द वट एवर द वेपर इज देयर, वट एवर द स्टीम इज देयर, दैट विल बी हीटेड, उसका टेम्परेचर बढ़ जाता है. अब टेम्परेचर बढ़ जाता है मीन्स वॉट, सॉरी, उसका टेम्परेचर जो बढ़ जाता है, वॉट इज द मीनिंग ऑफ दैट, द स्टेट हैज बीन चेंज. ओके, देन इट पासिस थ्रू द टर्बाइन, सो टर्बाइन में जाके टर्बाइन को रोटेट करता है, एंड देन आफ्टर दैट अगेन उसके बाद में क्या हो जाता है, देर इज अ हीट एक्सचेंजर, जहाँ पे क्या होता है द हीट विल बी एक्सचेंज बिटवीन टू फ्लूइड्स, एंड अगेन दैट स्टीम इट इज कन्वर्टेड इन टू द कोल्ड फ्लूइड. तो मतलब अगेन इट विल बी कम बैक टू द ओरिजिनल स्टेट. ओके, सो दैट्स वाई इट इज कॉल्ड एज अ साइकिल. ओके, सॉरी, देन पॉइंट फंक्शन इज देयर. ओके, सो whenever we locate the properties on the graph, okay, those properties are called as a point function. जैसे अगर ये मैंने दिया यहाँ पे स्टेट वन एंड स्टेट टू, सो दिस स्टेट वन एंड स्टेट टू आर कॉल्ड एज अ पॉइंट फंक्शन, राइट. नाउ पॉइंट फंक्शन इज वॉट, इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ द पाथ. सो पॉइंट फंक्शन में कैसा होता है कि आपके पास इनिशियल स्टेट एंड फाइनल स्टेट होना चाहिए, इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ द पाथ. जैसे मतलब बोरीवली से आप डहानू पहुंच गए, तो डहानू पहुंच जाना इज इम्पोर्टेंट फॉर अस. यू आपने कौन सा रूट लिया, दैट इज डजेंट मैटर फॉर द पॉइंट फंक्शन. ओके, सो एंड ऑब्वियसली क्या हो जाता है कि जो भी प्रॉपर्टीज है, ओके, सो दोज आर मेजरेबल प्रॉपर्टीज, आई मीन वट एवर द डिफरेंस इज देयर, सो डायरेक्टली यू कैन कैलकुलेट दैट डिफरेंस. सो वट एवर द वैल्यू इज देयर एट स्टेट वन, ओके, वट एवर द वैल्यू इज देयर एट स्टेट टू, तो आप उसको कंपेयर करके डायरेक्टली लाइक आई मीन डिफरेंशिएट करके आप क्या कर सकते हो, फाइंड आउट कर सकते हो वैल्यू. वेयर एज पाथ फंक्शन में क्या हो जाता है कि सम ऑफ द क्वान्टिटीज आर देयर विच इज नॉट पॉसिबल टू प्लॉट इट ऑन द ग्राफ. ओके, सो उसके सबसे बेस्ट एग्जाम्पल यही है कि वर्क एंड द वट वी कैन से हीट इज ओवर देयर. ओके, बिकॉज जब भी प्रोसेस होगा, आई मीन वेन एवर वी आर रीचिंग फ्रॉम वन स्टेट टू अनादर स्टेट, एट दैट टाइम सम हीट विल बी जनरेटेड और हीट विल बी लॉस ओवर देयर. ओके, और सम वर्क
has to be happen over there, okay? But you cannot plot that work and all that on the graph, right? So for that, what you have to, that is called as actually path function, right? So what you have to do, so in that case you have to use the inexact differential. So iske liye ek example yahan pe diya hai, dekho, that is delta w is not equal to yahan pe kaisa hai dw, this is exact differential dv, okay, but this is not an exact differential, that is w2 minus w1. Matlab finally jo work hum log find out karenge, matlab initially and finally jo work rahega, okay, to pure process mein wo work same nahi rahega, okay, so that is the thing. So that's why it is given as what, the delta, that's why it is used as a delta w, because this is a partial differential, or what we can say, the inexact differential, okay. So till this we have seen in the last lecture. Now the next thing, already we have seen this thing, that is called the thermodynamic equilibrium, okay. So thermodynamic equilibrium means what? So like whenever two objects, if you are kept like there is a two objects which is having a two different temperature, and if you keep these objects side by side, what happens, the heat will be transferred from one object to another object, I mean high temperature object to low temperature object. But at a certain time, what happens, when both the objects will reach at the same temperature, there will not be any heat transfer between these two, okay, and that state is called the equilibrium. Now just we have seen that thing, but we have not seen this different types of equilibrium, okay. So what are the different types of equilibrium in that? So first is your mechanical equilibrium, okay. So mechanical equilibrium mein kya hota hai, there should not be any unbalanced forces within the system or between the surrounding, okay. So aap log ne mechanics agar padha hai to aapne equilibrium condition dekha rahega ki agar if you apply a pressure or a force on a both sides, equal force on a both side, wo object kya rahega, equilibrium mein rahega. Now suppose jaise right hand side and left hand side mein agar main koi force apply karta, to equal in magnitude agar rahega, what happen, wo like there will not be any moment in that object, okay, that's why this, and that is called as a balance force. So mechanical equilibrium attain hone ke liye kya hona chahiye, there should not be any unbalanced force acting on the system, okay, and the pressure in all the system, okay, matlab jitne bhi points hai, abhi jaise system mein kya rahega, there will be different molecules, so sare system mein the pressure, it should be equally distributed, okay, and it should not change with respect to time. मतलब जहाँ पे भी सारे molecules है, normally हम लोग हमेशा यही बोलते हैं कि जो भी हम लोग का pressure है, okay, it should be equally distributed. So that is the condition. तो कोई अनबैलेंस अगर फोर्स नहीं रहेगा, या फिर अगर कोई प्रेशर जो है दैट इज सेम थ्रू आउट द सिस्टम, देन इट इज कॉल्ड एज अ मैकेनिकल इक्विलिब्रियम. ओके, द सेकेंड टाइप ऑफ इक्विलिब्रियम इज नथिंग बट यूर थर्मल इक्विलिब्रियम. सो थर्मल इक्विलिब्रियम मीन्स वॉट, नाउ द टेम्परेचर ऑफ द सिस्टम विल नॉट बी चेंज विद रिस्पेक्ट टू टाइम. ओके, सो जैसे मैंने इनिशियली पहले बताया था कि लाइक ओके कि हम लोग क्या करते हैं, सो टेम्परेचर दोनों के बीच में एक्सचेंज हो जाएगा, बट एट सर्टेन टाइम व्हाट हैपेंस, देयर विल नॉट बी एनी चेंज इन द टेम्परेचर, सो दैट स्टेट इज कॉल्ड एज अ थर्मल इक्विलिब्रियम. मींस आई मीन द सिस्टम इज हैविंग अ सेम टेम्परेचर एट ऑल पॉइंट ऑफ द सिस्टम. एंड थर्ड इज नथिंग बट योर केमिकल इक्विलिब्रियम. सो नो केमिकल रिएक्शंस टेक्स प्लेस इन दिस सिस्टम, एंड द केमिकल कंपोजिशन विच इज सेम थ्रू आउट द सिस्टम डज नॉट वेरी विद द टाइम. मतलब क्या होना चाहिए, लाइक कोई भी केमिकल रिएक्शन इट शुड नॉट बी देयर, एज वेल एज वट एवर द केमिकल कंपोजिशन इज देयर, इट शुड बी सेम थ्रू आउट द सिस्टम एंड डज नॉट चेंज विद रिस्पेक्ट टू टाइम. इफ इट हैपन्स देन वी कैन कॉल दैट यूर वी आर अवर सिस्टम एज एन केमिकल इक्विलिब्रियम. ओके, सो वी हैव सीन द कॉन्सेप्ट ऑफ एक्चुअली इक्विलिब्रियम, बट वी हैवंट सीन द different types of equilibrium over there. So whenever we are considering any thermodynamic system over there, make sure your system is in all three equilibriums, okay, that is your mechanical, the thermal and the chemical equilibrium. Clear with this term? Any doubt in this?
Any doubt? I know this is No, sir. okay, fine. This is thoda like theoretical part is there, so it is quite boring. But okay, actually thermodynamic is basically majorly it is theoretical parts of them. Few basic concepts are there actually. Okay, and we need to understand that because as I said na ke whatever the applications are there, okay, usually what happens, you know, I'll tell you that this subject is there in the third semester or normal I mean if you take admission in Mumbai University or something, majorly I'm talking about Mumbai University, so this subject is in third semester. Okay, so this is just a basic about the thermal part. Okay, majorly the we will divide that mechanical engineering into different parts. So likewise design is there. Okay, so design mein basically hum log strength of material, theory of machines, dynamics of machinery, ye machine design is there, vibration is there. So these are the different subjects that we are involving in the design part. Then some manufacturing are there, manufacturing ka rehta hai ya fir production jisko hum log bolte. सो प्रोडक्शन में आपके यहाँ पे क्या रहता है, तो प्रोडक्शन में प्रोडक्शन प्रोसेस 1, 2, 3 ऐसा रहता है. देन एक प्रोडक्शन प्लानिंग एंड कंट्रोल, देन योर सप्लाई चेन मैनेजमेंट, इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग एंड मैनेजमेंट. सो दीज आर द डिफरेंट सब्जेक्ट्स दैट कम्स अंडर द प्रोडक्शन पार्ट. एंड द थर्ड इज नथिंग बट योर थर्मल. ऑटोमोटिव भी है, अब बोलोगे यार हम लोग का ऑटोमोटिव लिया ही नहीं. सो ऑटोमोटिव इज अगेन देयर, बट बेसिकली ऑटोमोटिव में क्या हो जाता है, ऑटोमोटिव में जितने भी पार्ट्स एंड ऑल दैट है ना, मतलब बेसिक जो है ना सब कुछ पूरा, वो इससे ही कंसिडर होता है, लाइक थ्योरी ऑफ मशीन एंड ऑल दैट. सो वाइब्रेशन, सो डिजाइन का जो पार्ट है ना, सो दैट इज अगेन देयर इन द व्हाट वी कैन से ऑटोमोटिव. तो उसकी वजह से हम लोग इतना ज्यादा कंसिडर नहीं करते हैं. एक्चुअली ऑटोमोटिव इज एन एप्लीकेशन, एक्चुअली दैट इज नॉट अ सब्जेक्ट. बट बेसिकली हम लोग तीन में, इसको तीन स्ट्रीम में डिवाइड करते हैं. सो थर्ड स्ट्रीम इज नथिंग बट योर थर्मल. ओके, सो थर्मल में ना अलग अलग रहते हैं, जैसे थर्मोडायनामिक्स है. तो बेसिकली पहले थर्मोडायनामिक्स हो गया. तो थर्मोडायनामिक्स में हम लोग क्या करते हैं, पूरा बेसिक सीखते थर्मल के बारे में कि क्या है उसके कॉन्सेप्ट्स. ओके, व्हाट आर द डिफरेंट साइकिल्स एंड ऑल दैट, बिकॉज व्हाट एवर द साइकिल्स एंड ऑल दैट, अभी जो ये लॉज एंड ऑल दैट आप सीखने वाले हो ना, उसके ऊपर क्या है कि आगे का जो आपका कंप्लीट जो स्टडी है या फिर जो भी एप्लीकेशन है, इफ यू इवन यू नो आई सी इंजिन जो सब्जेक्ट है, सो दैट इज अगेन बेस्ड ऑन दिस थर्मोडाइनमिक्स. ओके, बिकॉज आई सी इंजिन में जो भी साइकिल्स हम लोग यूज करते हैं, जो भी प्रोसेसेस हम लोग यूज करते हैं, वो सारे हम लोग यहाँ पे ही सीखते हैं. सो बेसिकली वॉट एवर थर्मल रिलेटेड सब्जेक्ट यू कैन कंसिडर ना, लाइक थर्मोडाइनमिक्स, थर्मल इंजीनियरिंग, फ्लूड मैकेनिक्स, हीट एंड मास ट्रांसफर, ओके, RAC दैट इज रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग. सो ऑल दिस थिंग्स लाइक उसका जो पूरा बेसिक है, दैट इज योर थर्मोडायनामिक्स. ओके, एंड इफ दीज कॉन्सेप्ट्स आर क्लियर ना, तो आगे के जो पार्ट्स है ना, वो समझने में इतना ईजियर, मतलब ईजियर हो जाता है. ओके, हमारे स्टूडेंट्स है ना क्या करते हैं बताए, मतलब डिग्री कॉलेज के, वो इतना ध्यान नहीं देते, एक तो समझ में नहीं आता, तो इसकी वजह से फिर है ना लोग ध्यान भी नहीं देते इतना कि एग्जैक्टली क्या है कैसा है, चलो पास हो जाएंगे, बट लेटर ऑन वो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है. So that's why I spend this 4 hours in the basic actually. Okay, fine. Then the next concept we have to consider, that is part of the quasi-static process. Okay, now what is the meaning of this quasi-static process? So basically that quasi, it means that is a slow or infinitely slow process. Okay, I mean तो उसका एक एग्जाम्पल देखते हैं, देन यू विल अंडरस्टैंड कि लाइक एग्जैक्टली व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस क्वासी स्टैटिक प्रोसेस. ओके, सो जस्ट रिमेंबर द मीनिंग ऑफ दिस वर्ड, दिस क्वासी मीन्स इट इज ऑलमोस्ट अ स्लो और इनफाइनाइटली स्लो प्रोसेस, मतलब एकदम पूरा स्लो प्रोसेस रहेगा वहाँ पे. नाउ हाउ टू अंडरस्टैंड दिस प्रोसेस. ओके, सो उसके लिए फिर उन्होंने एक एग्जाम्पल क्या दिया है कि वी हैव टू कंसिडर अ सिस्टम ऑफ अ गैस कंटेन इन अ सिलेंडर फिटेड विद अ पिस्टन. मतलब एक सिंपल क्या किया, एक सिलेंडर कंसिडर किया है एंड वहाँ पे एक पिस्टन, द पिस्टन एंड सिलेंडर अरेंजमेंट है इज देयर, एंड वो जो सिलेंडर है दैट इज फिल्ड विद अ
गैस, ओके। एंड हम लोग ने यहाँ पे क्या किया है कि वी हैव एडेड अ स्मॉल पीसेस ऑफ वेट्स ओवर हियर, राइट। सो यहाँ पे ये कंटेनर में गैस है, ये पूरा आपका सिलेंडर है, दिस इज अ पिस्टन एंड सम वेट्स आर एडेड ओवर हियर, ओके। सो इनिशियल स्टेट क्या है, दिस इज V1 स्टेट, मतलब यहाँ पे दिस इज प्रेशर, दिस इज वॉल्यूम ओवर देयर, ओके। सो हम लोग क्या कर रहे हैं कि ठीक है फाइन, नाउ व्हाट हैपन, ओके द अपवर्ड फोर्सेस एंड ऑल दैट, ओके। हम लोग ने इनिशियल स्टेट कंसिडर किया, नाउ व्हाट वी विल डू, टाइम टू टाइम मतलब एक एक सर्टेन ड्यूरेशन के बाद में हम लोग जो ये प्लेट्स है ना, वेट प्लेट्स, ये ना धीरे धीरे मूव करेंगे एक एक, ओके। सो इनिशियली क्या हो रहा है कि ये जो प्रेशर है, इसको ये वाला प्रेशर जो है वो अपोज कर रहा है, आई मीन दिस प्रेशर एंड दिस प्रेशर कीप्स इन इक्विलिब्रियम, ओके। बट नाउ व्हाट हैपन, जिस मैंने जैसे एक प्लेट रिमूव कर दिया, व्हाट हैपन, दिस पिस्टन विल ट्राई टू मूव इन द अपवर्ड डायरेक्शन, बिकॉज अभी क्या हो रहा है कि जो प्रेशर मैंने मेंटेन किया था ये पोजिशन में रहने के लिए, ओके। सो नाउ दिस इज नॉट इनफ, बिकॉज जब मैंने ये प्लेट यहाँ से मूव कर दिया, एट दैट टाइम इट इज नॉट इनफ प्रेशर एंड दिस पिस्टन विल मूव अप, ओके। तो जैसे ही मैं क्या कर रहा हूँ कि धीरे धीरे एक एक प्लेट निकालते जा रहा हूँ, सो क्या हो जाएगा, धीरे धीरे ये मेरा जो पिस्टन है दैट विल स्टार्ट मूविंग अपवर्ड, ओके। एंड ज्यादा चेंज नहीं आएगा बिकॉज वेरी स्मॉल नंबर ऑफ वेट वी हैव एडेड ओवर हियर ना, सो एकदम मतलब निग्लिजिबल, ना के बराबर ही हम लोग ऐड करेंगे, तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा, ये धीरे धीरे एकदम माइक्रो क्वांटिटी में क्या हो जाएगा, दिस पिस्टन विल मूव अपवर्ड, ओके। सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि द फर्स्ट प्रोसेस, मतलब जब मैंने ये पूरा रिमूव कर दूंगा मैं, एट दैट टाइम सो दिस विल बी मूविंग इज दिस, राइट। सो दिस इज द सेकंड स्टेट इन दैट, राइट। सो बेसिकली दिस इज द इनिशियल स्टेट, दिस इज द फाइनल स्टेट। सो व्हाट इज द चेंज इन दैट, सो देर इज अ चेंज इन द प्रेशर एज वेल एज देर इज अ चेंज इन द वेलोसिटी, आई मीन वेलोसिटी वॉल्यूम, बिकॉज दिस इज V1 एंड एट दैट प्लेस दिस इज V2, मतलब यहाँ पे देखो ना वॉल्यूम भी चेंज हो रहा है यहाँ पे, ओके। एंड इफ यू कंसिडर, ओके, व्हाट यू विल डू, जस्ट अ मिनट, ओके, माइक वाला मैंने उल्टा बोल दिया, आई थॉट बिकॉज ये थोड़ा सा अलग दिखा रहा है यहाँ पे एक्चुअली सिस्टम में, ओके। बिकॉज सी व्हाट हैपन, इट शुड बी मूव लाइक दिस बिकॉज वॉल्यूम यहाँ पे कम हो रहा है, ओके। सो वो डायग्राम थोड़ा सा उल्टा दिया है वहाँ पे, बिकॉज सी ना हम लोग क्या कर रहे हैं कि वी आर रिमूविंग द प्लेट्स सो दैट दिस वॉल्यूम विल बी इंक्रीज, दैट्स व्हाई यहाँ पे V2 यहाँ पे दिया हुआ है ना, ओके। सो व्हाट हैपेंस, द प्रेशर इज ऑल्सो इंक्रीज एंड द वॉल्यूम इज ऑल्सो इंक्रीज, सो व्हाट दे हैव स्टेटेड, एवरी स्टेट पास द सिस्टम विल बी इन एन इक्विलिब्रियम स्टेट। तो जैसे अगर देखो ना, जैसे अगर मैं एक प्लेट रिमूव करता हूँ, तो हल्का सा मेरा जो पिस्टन है वो थोड़ा सा अपवर्ड मूव होगा, बट अगेन व्हेन द प्रेशर इज बैलेंस्ड ओवर देयर, अगेन द सिस्टम इज इन इक्विलिब्रियम, ओके। सो वो पूरे टाइम के लिए वो इक्विलिब्रियम में रहेगा। देन अगेन व्हाट आई डू, आई विल अगेन रिमूव द वेट प्लेट ओवर देयर, सो अगेन हल्का सा वो वापस थोड़ा मूव हो जाएगा, देन अगेन प्रेशर जब बैलेंस हो जाएगा इट विल स्टॉप ओवर देयर, देन अगेन इफ आई रिमूव अगेन सेम थिंग, सो द सेम प्रोसेस विल कंटिन्यू, ओके। सो मतलब क्या है कि जितने बार में मैं स्टेट को, आई मीन सिस्टम को अलग अलग स्टेट से जब पास कर रहा हूँ, मतलब अलग अलग वॉल्यूम से जब मैं उसको पास कर रहा हूँ, एट दैट टाइम व्हाट हैपन, द सिस्टम एवरी टाइम इट विल बी इन द स्टेट ऑफ इक्विलिब्रियम, ओके। द लोकस ऑफ द सीरीज ऑफ सच इक्विलिब्रियम, मतलब जो लोकस पॉइंट रहता है, ओके, ऑफ द सीरीज, मतलब ये जो पूरा सीरीज है यहाँ पे जो भी हम लोग का चेंज इन स्टेट ऑफ द, ओके। सो दैट्स इक्विलिब्रियम, और दैट इक्विलिब्रियम स्टेट, सीरीज ऑफ इक्विलिब्रियम स्टेट इज कॉल्ड एज अ क्वासी स्टैटिक प्रोसेस, ओके। सो बेसिकली जस्ट रिमेंबर द थिंग, दिस क्वासी स्टैटिक प्रोसेस मीन्स वॉट, इट विल बी अ इनफाइनाइटली स्मॉल स्लो प्रोसेस ओवर देयर, ओके। एंड वेन एवर देर आर एनी चेंज इन द सिस्टम, वेन एवर वी आर कंसिडरिंग एनी चेंज इन द स्टेट फॉर द सिस्टम, एट दैट टाइम वॉट हैपन, वेन एवर ईच एंड एवरी टाइम, वेन एवर इज पासिंग थ्रू द डिफरेंट स्टेट, एट दैट टाइम ईच एंड एवरी टाइम योर सिस्टम विल बी इन द इक्विलिब्रियम स्टेट, एंड दैट सीरीज ऑफ
what I can say, the series of equilibrium or the series of state of equilibrium is called as a quasi-static process. Okay, so basically अगर आपको कोई पूछेगा या फिर अगर कोई एग्जाम में अगर ये चीज आती है कि एक्सप्लेन द क्वासिस्टैटिक प्रोसेस विद द पीवी डायग्राम, एट दैट टाइम यू विल राइट डाउन ऑल दिस थिंग लाइक व्हाट इज द मीनिंग ऑफ क्वासी, ओके, एंड हाउ टू एक्सप्लेन दिस थिंग. सो यू हैव टू ड्रॉ दिस टू डायग्राम्स, ओके. सो दिस इज अ डायग्राम एंड दिस इज अ पीवी चार्ट, ओके. सो इसमें आप डायरेक्टली इसको एक्सप्लेन कर सकते हो कि लाइक ओके दिस इज द इनिशियल प्रेशर, दिस इज द चेंज इन द प्रेशर, दिस इज द प्रोसेस एंड द पाथ. So if you explain that thing, that is enough. Clear? Okay. I hope this is clear something. Is there any doubt? You can ask, like kuch samjhani ya phir aisa. So you can ask me. ये समझा है पक्का? हेलो, ओके, एक बार मैं ये शेयर करता हूँ दिस पीडीएफ अगेन, सो दैट अगेन यू कैन गो थ्रू इट. And then एक बार अगर नहीं समझा वापस अगर तो next lecture में एक बार चाहिए तो वापस discuss करते हैं, ठीक है? Because these are the what as I said ना, these are the theoretical concepts actually. Basically what I try to do, अगर next time से अगर कोई animations and all that रहेंगे ना, so वो मैं थोड़ा लेके आने के लिए try करता हूँ, so that you will be able to understand. Because मतलब हम लोग हमेशा वही बोलते हैं कि एनिमेशंस जब रहते हैं ना, सो वो थोड़ा समझने के लिए इजियर हो जाता है. आई मेक श्योर कि नेक्स्ट टाइम से अगर कोई एनिमेशंस या फिर कुछ ऐसा रहेगा ना, सो दैट आई शो यू, सो दैट इट विल बी लाइक इट विल बी क्लियर फॉर यू. ओके, नाउ वील मूव ऑन टू द नेक्स्ट पार्ट, दैट इज योर जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स. नाउ वॉट इज द जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स एंड वॉट इट इज स्टेट एक्चुअली. अभी तक हम लोगों ने खाली नाम उसका सुना था एंड उसमें क्या है वो देखा था. ओके, आई मीन क्या कॉन्सेप्ट है वो, तो उसके रिलेटेड हम लोग ने सिर्फ थर्मल इक्विलिब्रियम यही हम लोग सुनते आ रहे थे. बट नाउ व्हाट इज एग्जैक्टली द स्टेटमेंट ऑफ द जीरोथ लॉ, सो दैट वी विल सी इट ओवर हियर. सो नाउ व्हाट इज द स्टेटमेंट ऑफ द जीरोथ लॉ, आई विल रीड आउट द स्टेटमेंट, ओके, एंड देन आई विल एक्सप्लेन यू द व्हाट आर द डिफरेंट थिंग्स. नाउ व्हाट इट इज स्टेटिंग, इट स्टेट्स दैट इफ टू बॉडीज आर इन थर्मल इक्विलिब्रियम विद अ थर्ड बॉडी, they are also in thermal equilibrium with each other. Okay, so अभी यहाँ पे क्या किया कि if two bodies are in thermal equilibrium with the third body, they are in thermal equilibrium also. अब इसका meaning पहले कुछ समझता नहीं है तो हम लोग है ना इसको ऐसा थोड़ा सा अलग वे से explain करते हैं. तो just एक example बताता हूँ. Okay, if suppose if body A and body B are both in thermal equilibrium, okay, and if the body B and the body C are both in thermal equilibrium, then body A and C will be in the thermal equilibrium. Okay, and that is actually a zeroth law of thermodynamics. So ये जो actually दिया है कि if the third bodies are in thermodynamic equilibrium, तो जैसे A and B अगर thermodynamic equilibrium में, B and C अगर equilibrium में, तो automatically A and C both will be in the thermal equilibrium. So this is the first, actually this is the very first law, मतलब जो thermodynamic studies जब हम लोग consider कर रहे थे, so that time this is the very first law which was actually what we can say it was developed in that. Okay, so basically इस पे कभी question आता है तो they will ask you like explain zero or state the zeroth law of thermodynamics. So in that case you will state this law. तो जब भी आप हमेशा याद रखना कि जब भी कोई भी law है या फिर कोई भी definition है, so इसको as it is word में लिखना है.
नॉर्मली कभी कभी हम लोग क्या करते हैं, अपने खुद के वर्ड्स वहाँ पे यूज करते हैं, सो दैट इज एक्चुअली नॉट अलाउड. सो वट एवर द लॉज आर देयर, वट एवर द डेफिनेशंस आर देयर, यू हैव टू राइट दोज डेफिनेशन और लॉज इन द सेम वर्ड्स. ओके, चेंज नहीं करना है. बट इफ यू वॉन्ट टू डिस्क्राइब दैट थिंग, इफ यू वॉन्ट टू एक्सप्लेन दैट थिंग, इन दैट केस यू कैन यूज यूर ओन वर्ड्स. ओके, सो इफ द क्वेश्चन आस्क लाइक दिस, लाइक एक्सप्लेन द जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स, सो वट वी विल डू, वी विल स्टेट दिस लॉ. ओके, सो जो स्टेटमेंट है, इफ द टू बॉडीज इन इक्विलिब्रियम विथ थर्ड बॉडी, दे आर ऑल्सो इन थर्मल इक्विलिब्रियम विथ ईच बॉडी. ओके, सो दैट स्टेटमेंट यू विल राइट डाउन देयर, एंड फिर हम लोग एग्जाम्पल देंगे. सो इन दैट केस यू कैन शो इज लाइक दिस, सो ए बी सी आर देयर. सो पूरा एक्सप्लेनेशन ऐसे लिख सकते हैं हम लोग कि सपोज इफ द ए बॉडी ए इज इन इक्विलिब्रियम विथ बॉडी बी, एंड इफ सपोज बॉडी बी इज इन इक्विलिब्रियम विथ बॉडी सी, आई मीन सेम टेम्परेचर रहेगा वहाँ पे, बिकॉज वी आर कंसिडरिंग द थर्मल इक्विलिब्रियम. ओके, सो इन दैट केस अगर ए, जैसे ए इज इक्वल टू बी, बी इज इक्वल टू सी है ना, तो तब ए इज इक्वल टू सी हो जाता है. सो सेम कॉन्सेप्ट इज देयर. ओके, सो ए एंड बी अगर थर्मल इक्विलिब्रियम में, बी एंड सी इक्विलिब्रियम में, देन ऑटोमेटिकली ए एंड सी विल बी इन इक्विलिब्रियम. ओके, सो विल एक्सप्लेन, यू विल एक्सप्लेन दैट और एक्सप्लेन द इन दिस मैनर ओनली. क्लियर वॉट इज द जीरोथ लॉ? हम लोग ने एक्चुअली थर्मोडायनामिक इक्विलिब्रियम पे बहुत लाइक भाषण किया है ऑलरेडी यहाँ पे, बट एग्जैक्टली वो स्टेटमेंट नहीं देखा था. बट नाउ दिस इज द स्टेटमेंट एंड दिस इज जस्ट सिंपल लाइक व्हाट आई कैन से द एक्सप्लेनेशन फॉर दैट. याद रहेगा? यस सर. ओके, फाइन. देन द नेक्स्ट सम ऑफ द टर्म्स वी विल सी इट ओवर हियर, बिकॉज़ whenever we are considering any thermodynamic study, now already we are considering all the terms. Now these are some properties terms. Okay, matlab ye sare properties hum log har bar abhi tak discuss karte aaye, but exactly definition kya hai to wo hum log ko dekhna padega har ek property ke bare mein, to hum log wahi thoda baat kar lete. So basically we will start with the temperature. Okay, so the temperature hum log exactly definition mein nahi bata sakte, but temperature is what? It is a measure of hotness or coldness. Okay, so मतलब जो भी मेरा object है वो कितना heat up है, मतलब कितना hot है या फिर कितना cold है, वो अगर मुझे explain करना है, so for that I will use a measure called as a temperature. Okay, so temperature हम लोग किस चीज़ का हम लोग find out, like कोई भी object अगर रहेगा तो वैसे हम लोग क्या कर सकते हैं, we can temperature find out कर सकते. Okay, वो यहाँ पे दिया था कि टेम्परेचर इज अ बेसिक प्रॉपर्टी सच एज मास, लेंथ एंड टाइम, दिस कैन नॉट बी डिफाइंड प्रिसाइजली. मतलब अगेन दिस इज अ बेसिक कॉन्सेप्ट, जैसे मास है. ओके, सो मास मतलब क्या है? इट इज अ मैटर, क्वांटिटी ऑफ मैटर. ओके, या फिर लेंथ है, या फिर टाइम इज अगेन देयर. सो इसको हम लोग एग्जैक्ट डिफाइन नहीं कर सकते. तो लाइक वाइज टेम्परेचर इज अगेन द सेम थिंग विच कैन नॉट बी एग्जैक्टली डिफाइन, वी कैन. ओके, बट स्टिल वी कैन कंसिडर दैट कि ओके इट इज अ मेजर ऑफ हॉटनेस और कोल्डनेस. ओके, जैसे अगर क्या है कि हम लोग क्या करते हैं कि हाँ, दो टेम्परेचर अलग अलग, जैसे भी कोई नॉर्मल वाटर है या फिर अगर एक रूम टेम्परेचर है, तो उसका जो टेम्परेचर रहेगा, आई मीन वॉट एवर द हीटिंग इज देयर, सो दैट इज अ टेम्परेचर. ओके, फिर इन्होंने जैसे एग्जाम्पल दिया है, तो उसने क्या है कि मीटर चेयर जो रहेगा ना, वो थोड़ा सा कोल्डर लगता है. मतलब थोड़ा ठंडी में मेटल चेयर पे बैठ के देखो तो थोड़ा ठंडा लगता है. ये चीज अगर क्या है कि वुडन पे क्या है कि थोड़ा अलग लगता है. ओके, तो क्या है कि नॉर्मली मतलब थोड़ा टेम्परेचर डिफरेंस वहां पे रहेगा. ओके, सो दैट इज योर टेम्परेचर. नाउ वी आर कंसिडरिंग द टेम्परेचर, बिकॉज टेम्परेचर इज अगेन अ बेसिक प्रॉपर्टी. सो इफ यू वॉन्ट टू कैलकुलेट द टेम्परेचर, इफ यू वॉन्ट टू मेजर द टेम्परेचर, तो फॉर दैट देर शुड बी सम स्केल. जैसे अगर मतलब हम लोग का कुछ ना कुछ तो यूनिट वहाँ पे रहना चाहिए. बेसिकली जैसा मास हम लोग जब कैलकुलेट करते हैं तो केजी में हम लोग कैलकुलेट करते हैं, इफ द टाइम इज देयर देन नॉर्मली सेकेंड्स में हम लोग कंसिडर करते हैं. ओके, तो वैसे ही क्या है कि जो भी हम लोग का टेम्परेचर स्केल है, टेम्परेचर जो है, वो
किसी ना किसी यूनिट में हम लोग को मेजर करना चाहिए. ओके, सो द मेन द टेम्परेचर का जो मेजरमेंट है, जो स्केल जो हम लोग मेजर करते हैं, दैट इज एन एसआई यूनिट, दैट इज नथिंग बट योर सेल्सियस. ओके, तो नॉर्मली जब हम लोग बात करते हैं तो हमेशा हम लोग क्या करते हैं, उसको सेल्सियस में कंसिडर करते हैं, डिग्री सेल्सियस. कभी आपको पूछा कि आज आपने टेम्परेचर कितना था, तो आज हम लोग का 35 डिग्री पहुंचा था. सो दैट 35 डिग्री सेल्सियस इज दैट. सो दैट इज एक्चुअली एसआई यूनिट ऑफ दिस. ओके, सो जैसे अगर कोई हम लोग ने इनिशियली देखो, एक ये भी देखा था, जो ग्राफ था ऐसा, फेज चेंज डायग्राम. ओके, सो इन दैट जब हम लोग बोलते थे कि आई स्टेट कौन सा है, मतलब सॉलिड स्टेट कौन सा है, तो जब मेरा टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस से कम रहेगा, सो दैट डिग्री सेल्सियस इज द यूनिट. ओके, बॉइलिंग पॉइंट कहाँ पे है, तो 100 डिग्री सेल्सियस, सो दैट इज अगेन अ डिग्री सेल्सियस. सो मीन्स दैट इज अ स्केल इन दैट. ओके, सो ये हम लोग का एसआई यूनिट हो गया, मतलब नॉर्मली हम लोग यही स्केल यूज करते हैं. बट इफ यू टॉक अबाउट द इंग्लिश यूनिट, या फिर जो हम लोग ब्रिटिश स्टैंडर्ड जो यूज करते हैं ना, उसमें ना फ़ारेनहाइट्स में हम लोग यूज करते हैं. लेकिन देखो अलग अलग है ना यूनिट्स रहते हैं. जैसे अभी हम लोग अगर बात करते हैं, अगर आई एक्सप्लेन यू दैट थिंग बिकॉज ये थोड़ा सा है इम्पोर्टेंट. अभी हम लोग ने एस आई यूनिट, सी जी एस यूनिट ये सब देखा था वहाँ पे. अब एग्जैक्टली क्या हो जाता है कि ऑल ओवर द वर्ल्ड है ना, अलग अलग कंट्रीज है ना, अलग अलग कंट्रीज आर यूजिंग देयर ओन व्हाट आई कैन से नॉर्म्स. तो जैसे अगर हम लोग बात करते, मतलब ऑल ओवर द वर्ल्ड की बात करते, आईएसओ करके रहता है, दैट इज इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स. सो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स आर फॉलोइंग सम, मतलब जो स्टैंडर्ड रहते हैं, जैसे अगर मास है, ओके, सो दैट विल बी इन केजी, वेट हम लोग, सॉरी वेट हम लोग का केजी में रहेगा. देन इफ यू कंसिडर टाइम, सो दैट विल बी इन सेकेंड्स. अगर फोर्स रहेगा, सो दैट विल बी कंसिडर्ड इन द न्यूटन. ओके, सो जो भी बेसिक, मतलब जो स्टैंडर्ड उसके जो भी स्केल्स हैं या फिर जो भी यूनिट्स हैं, सो दैट विल बी कंसिडर्ड इन द आईएसओ. इफ यू टॉक अबाउट द यूएस, तो यूएस का अलग से स्टैंडर्ड है, एएनएसआई स्टैंडर्ड. ओके, सो इन दैट केस जो भी लेंथ्स एंड ऑल दैट है ना, वो हम लोग इंचेस में कंसिडर करते हैं. ठीक है, फिर अब बात करते हैं ब्रिटेन, ब्रिटिश में पाउंड्स, फीट्स एंड पाउंड्स में बात करते हैं, मतलब जो भी लेंथ का जो स्केल है, दैट इज इन फीट्स. ओके, ऐसा हर एक का अलग अलग स्टैंडर्ड है. जर्मन स्टैंडर्ड इज डिफरेंट, चाइनीज स्टैंडर्ड इज डिफरेंट, जापनीज स्टैंडर्ड इज डिफरेंट, मलेशियन स्टैंडर्ड इज डिफरेंट, इंडियन स्टैंडर्ड इज डिफरेंट. ओके, सो लाइकवाइज बहुत सारे स्टैंडर्ड्स हैं जहाँ पे हम लोग अलग अलग यूज करते हैं यूनिट्स को. सो लाइकवाइज जो ब्रिटिश स्टैंडर्ड्स है, वहाँ पे जो टेम्परेचर स्केल है, दैट इज इन फ़ारेनहाइट्स. ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि फ़ारेनहाइट्स में भी हम लोग उसको चेक कर सकते हैं. तो नॉर्मली जब हम लोग बोलते हैं कि बॉडी टेम्परेचर हाउ इट कितना होना चाहिए, इट शुड बी हाउ मच, सो वी से कि लाइक 98 फ़ारेनहाइट्स, 97 और 98 फ़ारेनहाइट्स हम लोग का बॉडी टेम्परेचर होना चाहिए. मीन्स वॉट, इट शुड बी 37 और समथिंग ऐसा. ओके, सो इट शुड बी देयर. बेसिकली फ़ारेनहाइट्स इतना यूज नहीं होता है, मतलब जो हमारे यहाँ पे जितना भी हम लोग यूज करते हैं, सो वी आर नॉट यूजिंग इट इन द फ़ारेनहाइट्स. तो हम लोग एक और टर्म में उसको कैलकुलेट करते हैं. सो दैट टर्म इज नथिंग बट योर केल्विन स्केल. ओके, इट इज अगेन मोस्ट यूजफुल थिंग, क्योंकि जो आगे के कॉन्सेप्ट्स है, मतलब बेसिकली जब भी हम लोग कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करते, तो एट दैट टाइम वी डू नॉट कंसिडर दिस इन डिग्री सेल्सियस. ईच एंड एवरी टाइम यू विल कन्वर्ट दैट वैल्यू इंटू केल्विन. ओके, सो केल्विन का जो सिंबल है, दैट इज के, एंड केल्विन का जो स्केल है ना, दैट इज डिग्री सेल्सियस +273.15. ओके, सो हमेशा ये कन्वर्जन याद रखना, बिकॉज जब भी आप कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करते हो, थर्मोडाइनामिक्स प्रॉब्लम या फिर आगे कोई भी प्रॉब्लम होने दो, एट दैट टाइम व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू कन्वर्ट दैट डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर, ओके, एसआई यूनिट का जो टेम्परेचर, इनटू केल्विन. ओके, केल्विन में जो रिलेशन है, दैट इज व्हाट, द डिग्री सेल्सियस +273.15. मतलब जैसे अगर 30 डिग्री सेल्सियस है सपोज, ओके, सो इट विल बी हाउ मच, 30 + 273.15, सो इट विल बी हाउ मच, 303.15. ओके, सो ये हमेशा, ये कि हमेशा ये याद रखना जो कन्वर्जन है वो. ओके, एंड
एक और आता है दैट इज कॉल्ड एज अ रैंकिन स्केल करके. एक्चुअली हम लोग रैंकिन एक रैंकिन साइकिल भी यूज करते हैं. मेजरली ये ज्यादातर इतना यूज नहीं होता है रैंकिंग का, बट दैट इज अगेन हाउ मच लाइक फारेनहाइट को हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं. ओके सो केल्विन में जब रहेगा तो सेल्सियस इज कन्वर्टेड टू केल्विन रिलेटेड टू द. ओके वेयर एज जो आपका फारेनहाइट में जो टेम्परेचर रहेगा दैट इज रिलेटेड टू द रैंकिन स्केल. सो रैंकिन स्केल और इसमें ये क्या है रिलेशन क्या है, द फारेनहाइट प्लस 459.67 दैट गिव्स इन टोटल रैंकिंग टेम्परेचर. ओके सो ब्रिटिश यूनिट्स में यू कैन यूज दिस टर्म, वेयर एज नॉर्मली जब हम लोग उसको सॉल्व करते हैं आईएसओ एंड ऑल दैट, उस टाइम पे वी कैन कन्वर्ट दैट. जस्ट अ मिनट. सॉरी है. ओके सो बेसिकली इफ यू टॉक अबाउट नॉर्मल यूनिट्स लाइक आईएसओ एंड ऑल दैट स्टैंडर्ड्स, इफ यू आर कंसीडरिंग एट दैट टाइम वी विल कंसीडर द टेम्परेचर इन द केल्विन, वेयर एज इफ यू टॉक अबाउट द ब्रिटिश स्टैंडर्ड्स इन दैट केस यू विल कन्वर्ट दैट टेम्परेचर स्केल इनटू रैंकिन स्केल. ओके अब क्या हो जाता है कि जो 273.15 है एंड 459.67 है, तो इसको अप्रोक्सीमेटली हम लोग क्या करते हैं, या तो 273 लेते हैं यहाँ पे एंड यहाँ पे इट इज कंसिडर्ड एज अ 2460. ओके सो जस्ट रिमेम्बर दिस कन्वर्जन. एक्चुअली ये राउंड फिगर्स जो है वो हम लोग मैनुअल कैलकुलेशन जो करते हैं तो वहाँ पे हम लोग को इजियर हो जाता है, बट जब भी हम लोग एक्चुअली फ्लुएंट में सॉल्व करते हैं, मतलब एक फ्लुएंट करके सॉफ्टवेयर है एंसेस का, सो वेन एवर वी आर सॉल्विंग एनी प्रॉब्लम इन दैट, एट दैट टाइम वी आर कंसिडरिंग द टेम्परेचर्स इन द केल्विन इटसेल्फ एंड केल्विन में जो टेम्परेचर रहता है ना इट इज 0.15 भी कंसिडर करते हैं वहाँ पे. ओके क्योंकि वहाँ पे वो एग्जैक्ट कैलकुलेशन करता है, सो नो नीड टू गिव 273 लाइक दैट. सो इफ इट इज अ 30 डिग्री सेल्सियस इट विल बी 303.15, इफ इट इज 40 313, सो लाइकवाइज यू कैन कन्वर्ट इट. जस्ट रिमेंबर कि जब भी आपको टेम्परेचर पे कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करना है उसको हमेशा केल्विन में ही कन्वर्ट करके आप सॉल्व करोगे. क्लियर? एनी डाउट इन दिस? द बेसिक कॉन्सेप्ट इज देयर, आई यू हैव स्टडीड दैट लॉन्ग टाइम, आई मीन फ्रॉम योर चाइल्ड योर योर चाइल्डहुड यू आर स्टडीिंग दिस सब्जेक्ट, आई मीन दिस कॉन्सेप्ट. ओके फाइन. सो we will see the few terminologies that are more important to that. So the first thing is nothing but your density. Okay,
So density is nothing but what? Density is defined as the mass per unit volume. ओके तो हमेशा हम लोग बात करते हैं डेंसिटी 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 क्या है कितना है इसका डेंसिटी कितना है. इफ़ यू गो टू द पेट्रोल पंप्स एट दैट टाइम अगेन दे विल शो दे वहाँ पे ना ऐसे डेंसिटी लिखा रहता है कभी ऑब्जर्व करो. ओके सो व्हाट इज दैट डेंसिटी? इट इज नथिंग बट द मास पर यूनिट वॉल्यूम. पर्टिकुलर जो वॉल्यूम है वहाँ पे कितना अमाउंट ऑफ मास वहाँ पे अवेलेबल है सो डिपेंडिंग ऑन द डेंसिटी इज देयर. ओके एंड डेंसिटी का जो यूनिट है दैट इज केजी पर मीटर क्यूब. ओके हम लोग ये जो है वो SI यूनिट के बारे में बात करते हैं. राइट यहाँ पे कुछ चेंजेस दिए कुछ यहाँ पे दिया है आपको कि लाइक अगर वाटर 20 डिग्री सेंटीग्रेड ये सेल्सियस पे है अगर ठीक है सो रो रो इज नथिंग बट योर डेंसिटी. रो डेंसिटी विल बी डिजाइन आई मीन व्हाट आई कैन से डेजिग्नेटेड बाय रो. ओके सो इट इज 998 kg पर मीटर क्यूब एट वन एटमोस्फेरिक प्रेशर. मतलब अगर 20 डिग्री सेल्सियस वाटर है एंड एटमोस्फेरिक प्रेशर इज वन एट दैट टाइम यूर डेंसिटी इट इज 998 kg पर मीटर क्यूब. बट वही चीज़ अगर क्या है इफ आई चेंज द प्रेशर आई विल कीप अ टेम्परेचर एज इट इज बट इफ आई चेंज द प्रेशर एट दैट टाइम वॉट हैपन्स द प्रेशर इट विल बी 1003 kg पर मीटर क्यूब एट 100 एटमोस्फेरिक प्रेशर. ओके तो ये हो गया प्रेशर की वजह से चेंज. ओके नाउ विल टॉक अबाउट अभी हम लोग क्या करते हैं प्रेशर सेम रखते हैं टेम्परेचर चेंज करते हैं एंड देख चेंज हम लोग चेकआउट कर लेते हैं कि लाइक व्हाट इज द चेंज इन दैट. ओके सो वाटर इज एट वन एटमॉस्फेयर रो इज हाउ मच 998 kg पर मीटर क्यूब एट 20 डिग्री सेल्सियस द सेम वैल्यू हो रही है. एंड वही चीज़ अगर मैं क्या करता हूँ कि टेम्परेचर चेंज करता हूँ द प्रेशर विल बी सेम at that time it is 975 kg per meter cube. तो यहाँ पे क्या हो रहा है the pressure यहाँ पे sorry density यहाँ पे increase हो रहा है but यहाँ पे density is decreasing and if you see the changes it is 0.5% change only whereas here it is 2.3% of change. so from that what conclusion we can draw? okay obviously the density it will be dependent on the pressure and the temperature. ओके नाउ व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन दीज टू आई मीन व्हाट इज द टेम्परेचर एंड प्रेशर पे जो डिपेंडेंट है तो क्या रिलेशन है वहाँ पे. ओके सो व्हाट इज द डेंसिटी इज देयर दैट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द प्रेशर बिकॉज हियर यू कैन सी अगर मैं प्रेशर इंक्रीज करता हूँ तो मेरा जो डेंसिटी है दैट इज अगेन इंक्रीजिंग. सो डेंसिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू प्रेशर वेयर एज यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ इफ आई इंक्रीज द टेम्परेचर माई डेंसिटी इज डिक्रीजिंग. सो इसका मीनिंग क्या है इट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल. ओके सो जस्ट रिमेंबर दिस स्टेटमेंट के डेंसिटी इज ऑब्वियसली डेंसिटी इज नथिंग बट योर मास पर यूनिट वॉल्यूम. ओके बट इफ यू टॉक अबाउट इन टर्म्स ऑफ द प्रेशर एंड द टेम्परेचर द डेंसिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द प्रेशर एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द टेम्परेचर. क्लियर याद रहेगा ये अगेन दिस इज द बेसिक थिंग ये हमेशा ही याद रखो ये कभी भूलना नहीं चाहिए वहां पे. क्लियर देन द नेक्स्ट थिंग इज नथिंग बट योर स्पेसिफिक हीट. ओके नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्पेसिफिक हीट द स्पेसिफिक हीट इज डिफाइंड एज द एनर्जी रिक्वायर्ड टू रेज द टेम्परेचर ऑफ अ यूनिट मास ऑफ सब्सटेंस बाय 1 degree. ओके नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्पेसिफिक हीट इट इज द एनर्जी ऑब्वियसली इट इज द एनर्जी रिक्वायर्ड किसके लिए रिक्वायर्ड है टू इंक्रीज द टेम्परेचर ऑफ यूनिट मास. ओके 1 kg ऑफ मास अगर रहेगा उसका टेम्परेचर मुझे कितना चेंज करना है बाई इंक्रीजिंग द टेम्परेचर ऑफ 1 degree. ओके एंड फॉर दैट वट एवर द एनर्जी इट इज रिक्वायर्ड दैट एनर्जी इज कॉल्ड एज अ स्पेसिफिक एनर्जी. ओके सो नॉर्मली जो हम लोग का स्पेसिफिक एनर्जी है दैट इज एक्सप्रेस इन टर्म्स ऑफ किलो जूल आई मीन किलो जूल या फिर जूल पर के जी केल्विन तो हम लोग कंसिडर करते ओके या फिर हम लोग या तो उसको डिनोटेड बाय सी हम लोग करते हैं वहाँ पे. ओके तो नॉर्मली कभी भी हीट रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम्स रहेंगे एंड दैट केस स्पेसिफिक हीट इज रिक्वायर्ड. ओके सो हियर यू कैन सी इट लाइक वॉल्यूम इज कॉन्स्टेंट ओवर हियर हियर इज प्रेशर इज कॉन्स्टेंट. ओके व्हाट हैपन्स द मास इज हाउ मच 1 kg टेम्परेचर हम लोग को 1 degree Celsius से इंक्रीज करना है. For that, what should be the specific heat is required? It is 3.12.
बट वही चीज मैं अभी क्या कर रहा हूँ, प्रेशर कांस्टेंट रख रहा हूँ, मास इज अगेन सेम, टेम्परेचर अगेन इन 1 डिग्री इंक्रीज कर रहा हूँ. व्हाट आई नीड टू डू, द स्पेसिफिक जो हीट है हम लोग का, ओके, ये अभी सीवी जो दिख रहा है ना, एट कांस्टेंट वॉल्यूम रहता है, एंड सीपी इज नथिंग बट एट कांस्टेंट प्रेशर. एट दैट टाइम वहाँ पे कितना रिक्वायर्ड है प्रेशर, अगर कांस्टेंट है उसको इंक्रीज करना है तो 5.19. ओके, सो यू कैन सी कि जो कांस्टेंट प्रेशर है, ओके, द स्पेसिफिक हीट एट कांस्टेंट प्रेशर इज ऑलवेज ग्रेटर देन एट कांस्टेंट वॉल्यूम. ओके, क्लियर? क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है कि कांस्टेंट प्रेशर में वॉल्यूम इंक्रीज होने में, लाइक वहाँ पे एक्सपांड होने में पॉसिबल है, यहाँ पे क्या हो रहा है कि वॉल्यूम इज नॉट गोइंग टू चेंज, ओनली प्रेशर इज गोइंग टू चेंज. बट यहाँ पे क्या हो रहा है कि प्रेशर सेम है, जिसकी वजह से क्या है कि वॉल्यूम चेंज हो रहा है. ओके, सो दैट्स द रीजन व्हाई जो स्पेसिफिक एनर्जी रिक्वायर्ड है और द स्पेसिफिक हीट जो रिक्वायर्ड है दैट इज मोर इन केस ऑफ कॉन्स्टेंट प्रेशर, एंड कॉन्स्टेंट वॉल्यूम में इट इज लेस. तो कभी कभी इसी ये दो टर्म्स रहते हैं वहां पे, देखिए कांस्टेंट प्रेशर, ओके, सीपी वैल्यू दिया रहता है या फिर सीवी वैल्यू, नॉर्मली हम लोग सीपी वैल्यू वहां पे कंसीडर करते हैं. सो जस्ट रिमेम्बर इट इज कांस्टेंट प्रेशर वैल्यू. ओके, क्लियर विद द स्पेसिफिक हीट? क्लियर? देन द नेक्स्ट थिंग इज द हीट एंड द वर्क. ओके, अगेन हीट को अगर डिफाइन करना है तो हीट इज डिफाइंड एज द फॉर्म ऑफ एनर्जी, ओके, दैट इज ट्रांसफर बिटवीन टू सिस्टम, ओके, बाय वर्च्यू ऑफ द टेम्परेचर डिफरेंस. नाउ व्हाट इज द हीट एक्चुअली? इट इज अ फॉर्म ऑफ एनर्जी विच इज ट्रांसफर बिटवीन टू सिस्टम बिकॉज ऑफ व्हाट द टेम्परेचर डिफरेंस. ओके, एंड नाउ व्हाट दिस टेम्परेचर डिफरेंस इज एक्चुअली क्रिएटिंग, इट इज क्रिएटिंग अ पोटेंशियल. ओके, बिकॉज जो डिफरेंट टेम्परेचर्स आर देयर, सो दैट विल क्रिएट अ पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन दीज टू, एंड दैट इज योर हीट ट्रांसफर फ्रॉम वन पार्ट टू अनादर पार्ट. ओके, सो जैसे अगर क्या है कि मैंने आपको बोला था वहाँ पे कि हीटिंग इज देयर, ओके, सो इवेपोरेशन, इवेपोरेशन मीन्स वॉट, वेपराइज होता है वहाँ पे. ओके, मीन्स द टेम्परेचर इज इंक्रीज, एंड कंडेंसेशन में हम लोग क्या करते हैं कि फेज चेंज करते हैं. इवेपोरेशन मीन्स लिक्विड टू वेपर्स, ओके, कन्वर्जन जो होता है वो, एंड कंडेंसेशन में हम लोग क्या करते हैं वेपर्स को लिक्विड में कन्वर्ट करते हैं. तो इसके लिए देखो, जब भी हम लोग रेफ्रिजरेशन कंसिडर करते हैं, ठीक है, तो आपका जो घर का फ्रीज रहेगा तो उसमें आपके दो पार्ट्स रहते हैं, कि इवेपोरेटर रहता है और एक कंडेंसर रहता है. एक्चुअली वहाँ पे अलग अलग रहता है, कॉम्प्रेसर इज देयर, इवेपोरेटर इज देयर, कंडेंसर इज अगेन देयर. ओके, सो ये अलग अलग पार्ट्स है. तो इवेपोरेटर एंड कंडेंसेशन में क्या हो जाता है, देर इज अ फेज चेंज. ओके, एंड वहां पे क्या हो जाएगा, हीट एक्सचेंज विल बी देयर. क्लियर? एनी डाउट इन दिस? सिंपल, हीट इज अ एनर्जी बिकॉज ऑफ सर टू. हाँ बोला. सर ये इसमें हीट के इसमें लास्ट लाइन में लिखा है, ऑल हीट इंटरेक्शन नीड नॉट रिजल्ट इन टेम्परेचर चेंज. सर मतलब ये जरा लाइन एक्सप्लेन करो. हाँ, मतलब कैसा हो जाता है पता है, इवेपोरेशन में ना या फिर कंडेंसेशन में ना टेम्परेचर इतना चेंज नहीं होता है, बट एक्चुअली जस्ट अ मिनट, हाँ, आई विल रीड इट अगेन. ऑल द हीट इंटरेक्शन नीड नॉट रिजल्ट इन चेंज इन टेम्परेचर चेंजेस, बट एक्चुअली देर इज अ टेम्परेचर चेंज. अगर आप इवेपोरेटर और कंडेंसेशन का अगर कंसिडर करते हो ना, सो इन दैट केस द टेम्परेचर इज अगेन चेंज्ड. बिकॉज सी, कंडेंसेशन जब हम लोग करते हैं ना, कभी मैं आपको चाहे तो साइकिल बता दूंगा. तो कैसा होता है कि कंप्रेसर में जब एयर कंप्रेसर से लिक्विड या फिर जो भी आपका एयर जब यहाँ पे लाइक सर्क्यूलेट हो जाता है ना, तो वहाँ पे उसका टेम्परेचर ज़्यादा रहता है, फ्रीज की बात कर रहा हूँ मैं. ओके, बट वेन इट एंटर द कंडेंसेशन ना, एट दैट टाइम द टेम्परेचर एक्चुअली ड्रॉप एंड द फेज चेंज हो जाता है वहाँ पे, तभी वो लाइक स्टीम या फिर वॉट एवर द ये रहेगा ना, हीटिंग रहेगा, तो उससे वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है. एक्चुअली इनका स्टेटमेंट थोड़ा सा मेरे को कॉन्ट्रोवर्शियल लगता है, बट एक्चुअली जब हीट ट्रांसफर हो जाता है टेम्परेचर चेंज इट विल बी देयर एक्चुअली. मतलब उन्होंने ऐसा किया सर कि ऑल हीट में जरूरी नहीं है ऐसा, बट इन एक्चुअल प्रैक्टिस होता है ऐसे. हाँ
मतलब बोलने का ऐसा है कि सारे इसमें चेंजेस नहीं होते, बट एक्चुअली ये जो प्रोसेसेस है ना इसमें थोड़ा चेंज होता है, माइनर चेंजेस देयर, समटाइम्स वी डू नॉट कंसीडर दैट थिंग। ओके, हाँ देन द नेक्स्ट एंड द लास्ट फॉर द टुडेज लेक्चर, दैट इज नथिंग बट योर वर्क। ओके, सो वर्क इज नथिंग बट एनर्जी इंटरेक्शन बिटवीन अ सिस्टम एंड द सराउंडिंग ड्यूरिंग द प्रोसेस कैन बी कंसिडर्ड एज अ वर्क ट्रांसफर। ओके, सो क्या हो जाता है कि जो भी प्रोसेस होता है, लाइक फ्रॉम रीचिंग फ्रॉम वन स्टेट टू अनदर स्टेट, वॉट एवर द प्रोसेस और वॉट एवर द पाथ इट विल टेक्स प्लेस, ओके, एट दैट टाइम वॉट एवर द हीट इंटरेक्शन इज देयर बिटवीन द सिस्टम एंड द सराउंडिंग, सो दैट विल बी कंसिडर्ड एज अ वर्क ट्रांसफर। ओके, तो जैसे एक सिंपल एग्जाम्पल हम लोग वही जैसे बोलते हैं ना कि पिस्टन, सिलेंडर एंड पिस्टन, तो क्या हो जाता है कि जो हम लोग ऑटोमोबाइल के ये रहते हैं, लाइक फोर स्ट्रोक्स आते हैं ना, तो उसमें क्या हो जाता है कि जो हम लोग का पावर स्ट्रोक है, ठीक है, तो उसमें अगेन द पिस्टन इज मूविंग एंड जस्ट बिकॉज ऑफ दैट दैट मूवमेंट जो प्रेशर कम हो रहा है उसकी वजह से दैट वॉट एवर द मूवमेंट इज दैट दैट इज कन्वर्टेड इन टू द वर्क। ओके, एंड दैट एनर्जी और वॉट एवर द पावर इट इज सप्लाइड टू द योर फ्लाई व्हील। ओके, सो दैट इज नथिंग बट योर वर्क। तो वहाँ पे क्या हो गया कि कुछ ना कुछ तो वर्क डन हो गया या फिर जो भी एनर्जी, ओके, दैट विल बी कंसिडर्ड एज अ वर्क ट्रांसफर, राइट। तो हियर यू कैन सी द साइन कन्वेंशन ओवर देयर कि अगर सिस्टम से अगर हीट, क्यू मीन्स हीट एंड डब्ल्यू इज नथिंग बट योर वर्क। ओके, तो अगर क्या हो रहा है कि सराउंडिंग से अगर सिस्टम हीट गेन कर रहा है तो दैट हीट ट्रांसफर इज कॉल्ड एज अ पॉजिटिव हीट ट्रांसफर, मतलब सप्लाई जो हो रहा है दैट इज पॉजिटिव। बट वही अगर क्या हो रहा है कि सिस्टम से अगर सराउंडिंग में अगर हीट जा रहा है दैट इज निगेटिव, जिसको हम लोग हीट रिजेक्शन बोलते हैं। ओके, हीट सप्लाई एंड हीट रिजेक्शन, वेयर एज वर्क में क्या होता है उल्टा होता है। अगर वर्क इफ इट इज डन बाय सिस्टम एंड सराउंडिंग देन दिस वर्क इज कॉल्ड एज अ पॉजिटिव वर्क। ओके, वेयर एज अगर सराउंडिंग से अगर सिस्टम पे वर्क हो रहा है तो इट इज कंसिडर्ड एज अ निगेटिव वर्क। क्लियर, याद रहेगा ये, हमेशा याद रखो, क्योंकि क्या होता है पता है आगे, अगेन वही सेम चीज है कि आगे जब हम लोग उसको सॉल्व करेंगे या फिर जब भी हम लोग कुछ प्रॉब्लम्स वगैरह देखते एट दैट टाइम ये साइन कन्वेंशन बहुत मैटर करते कि क्यू मेरा पॉजिटिव होना चाहिए या निगेटिव होना चाहिए या डब्ल्यू पॉजिटिव होना चाहिए या निगेटिव होना चाहिए। सो दिस इज डिपेंडेंट ऑन दिस थिंग। क्लियर, सो याद रखना सराउंडिंग टू अगर सिस्टम है तो हीट अगर रहेगा सो हीट इज पॉजिटिव, सप्लाई है तो पॉजिटिव एंड द वर्क अगर डन है तो निगेटिव। वही अगर सिस्टम से सराउंडिंग पे अगर हो रहा है तो क्यू इज निगेटिव, वर्क डन इज पॉजिटिव। देन सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट फॉर्म्स ऑफ द वर्क ट्रांसफर, सो कौन से है, तो मैकेनिकल वर्क इज देयर, इलेक्ट्रिकल वर्क इज देयर, मूविंग बाउंड्री वर्क मतलब वो हम लोग का पिस्टन का वर्किंग है, फ्लो इज अगेन देयर, अगर फ्लूड अगर फ्लो हो रहा है तो एनर्जी विल बी जनरेटेड एंड दैट इज कॉल्ड द फ्लो वर्क। हम लोग ग्रेविटेशनल वर्क है, एक्सेलरेशन की वजह से वर्क है, शाफ्ट जब रोटेट होता है तो उसकी वजह से कुछ ना कुछ तो वर्क हो जाता है, एज वेल एज स्प्रिंग की वजह से क्या हो जाता है वर्क वहाँ पे, वी कैन कंसिडर दैट। क्लियर ऑल द टर्मिनोलॉजीज, डिफरेंट लॉज एंड ऑल दैट, आर यू क्लियर विद दिस, एनी डाउट इन दिस?